नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल पर हार्दिक स्वागत है। यदि आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं लिपिक ग्रेड सेकंड यानी सहायक संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2018 फेज सेकंड से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ दिखाने वाला हूँ। फ्रेश नोट राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर द्वारा वो दिखाने वाला हूँ। आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें दोस्तों, वीडियो को स्किप न करें यदि आप एलडीसी भर्ती में रुचि रखना चाहते हैं। देखिए दोस्तों, किस प्रकार की न्यूज़ हैं। 9 पेज दिखाने वाला हूँ दोस्तों, ऑफिशियल न्यूज़ हैं। ये दूसरा पेज है दोस्तों, आप देख सकते हैं। टाइपिंग टेस्ट डेट है 3/9/2019 से 6/9/2019 तक है। ये विषय है दोस्तों, ये समय रहेगा, ये अंक मिलेंगे आपको। कितने न्यूनतम अंक लाने पड़ेंगे। यदि आप एलडीसी भर्ती में रुचि रखना चाहते हैं दोस्तों, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही लाभदायक सिद्ध होने वाला है। पेज नंबर 5 दिखा रहा हूँ दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।